गाय और भैंस को सोने यानी डिलीवरी के लिए तैयार करना और कटे कटियाँ गाभे और गाभियों की निगहदाश्त का तरीका भी इस वीडियो में बताया जाएगा। आपसे इल्तमास है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसे दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। सेहतमंद बच्चे की पैदाइश सिर्फ उस वक्त ही मुमकिन है जब उसकी माँ सेहतमंद हो और डिलीवरी से पहले उसको तैयार किया गया हो। डिलीवरी से 70 से 90 दिन पहले जानवर को खुश्क करना ज़रूरी है, यानी कि जानवर इन अय्याम में दूध ना दे। चलो चलते हैं वजाहत की तरफ। जानवर को खुश्क करने का तरीका यानी दूध सुखाने का तरीका। जानवर को गब्बन हुए जब छठा महीना शुरू हो तो उसको वंडा देना छोड़ दे और एक वक्त का दूध निकालना छोड़ दें। फिर आहिस्ता आहिस्ता दूध निकालने का दुरानिया बढ़ाते जाएं। पहले 18 घंटे, फिर आहिस्ता आहिस्ता 24 और फिर 36 घंटों बाद दूध दोएं। इस तरीके से 7वें महीने के शुरू होने तक जानवर खुश्क हो जाएगा। जब 7वां महीना शुरू हो जाए तो वलायती या करास जानवर भैंस को 1 किलो वनडे में ज़्यादा दे। नंबर 1, 100 ग्राम मिनरल मिक्सचर। 2, 50 ग्राम DCP सुबह शाम देना शुरू कर दे। 3, आहिस्ता आहिस्ता वनडे की मिकदार बढ़ाते जाएं और 4 से 6 किलो एक दिन तक ले जाएं। मिनरल मिक्सचर और DCP की मिकदार में इजाफा नहीं करना। भैंसों के लिए 4 किलो वंडा रोज़ाना इस्तेमाल करें। अगर आप मिनरल मिक्सचर और DCP इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो 50 से 100 ग्राम सरसों तेल, सोयाबीन का तेल वंडा में मिक्स करके देते जाएं। तेल रोज़ाना की बुनियादों पर इस्तेमाल नहीं करना। हर तीसरे दिन तेल को वनडे में मिक्स करके दे सकते हैं। 9वें महीने में भैंस को 5 किलो वंडा टू 2.5 किलो सुबह शाम रोज़ाना देना शुरू कर दें। 9वें महीना सरसों का तेल हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। बहरहाल तिल या सोयाबीन का तेल 50 से 60 ग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं। डिलीवरी से 15 दिन पहले मिनरल मिक्सचर और DCP खिलाना बंद कर दें, लेकिन वनडे का इस्तेमाल जारी रखें। कोशिश करें कि सख्त ग़िज़ा यानी कि भूसा ना दिया जाए, बल्कि नरम ग़िज़ा सब्ज़ चारा का इस्तेमाल किया जाए। आखिरी 15 दिनों में 100 ग्राम देसी घी 1 किलो दूध में हल करके हर तीसरे दिन दिया जा सकता है। इस ग़िज़ा का ये फ़ायदा होगा कि बच्चे की पैदाइश आसानी से होगी, माँ अपना जिस्म भी नहीं तोड़ेगी, जेब जल्दी फेंक देगी, सोतक बुखार नहीं होगा और जिस्म में फास्फोरस की कमी भी नहीं होगी। इन अय्याम में गुड़ और खल से मुकम्मल इज्तनाब करें, क्योंकि उसके इस्तेमाल से हैवाना पर सोजिश आने का ख़तरा होता है। बच्चे की पैदाइश के मरहले। नंबर 1, जानवर को आपकी मदद चाहिए होती है। जब बच्चा अपनी अगली टांगें और सर बाहर निकाले तो आप उसको आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ खींचते जाएं। जब बच्चा बाहर निकल आए तो उसको दोनों नथों और कानों में फूंक मार उसे साफ कर दें। उसके बाद फौरी तौर पर बच्चे को माँ के आगे रख दें ताकि वो अपने बच्चे का अच्छी तरह चाट ले। अगर माँ चाटना शुरू ना करे तो थोड़ा सा आटा या जोकर बच्चे के ऊपर मल दें। इस तरह माँ बच्चे को चाटना शुरू कर देगी। अगर आप महसूस करें कि बच्चा कमज़ोर है तो विटामिन AD3E का इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है, उससे बच्चे में ताकत आ जाएगी। उसके बाद बच्चे की नाक को 1 इंच छोड़कर धागे से अच्छी तरह बांधकर किसी तेज़ आला, छुरी या कैंची से काट दें और नाक को पायोडीन महलूल के अंदर भिगो दें और 3-4 दिन तक महलूल लगाते रहें। जेड़ निकलने का इंतज़ार किए बगैर आधा घंटे के अंदर अंदर बच्चे को पेट भर कर बोली पिलाई जाए। 4 दिन तक बच्चे को खुला रखें तो बेहतर है, ताकि वो हर वक्त माँ का दूध पी सके। 4 दिन तक बोली वाला दूध होता है और ये दूध बच्चे के लिए आब हयात की हैसियत रखता है। आधे घंटे बाद माँ को 100 ग्राम देसी घी 1 किलो दूध में हल करके पिलाएं।
دیسی گھی فوری طور پر انرجی میں بدل جاتا ہے، جس سے جانور کو طاقت ملتی ہے۔ بچے کی پیدائش کے بعد جانور کو اندر سے صاف کرنے کے لیے 2 کلو گندم، 3 پیسیاں گڑ، 200 گرام السی، 100 گرام حالیہ اور 100 گرام میتھرے پیس کر پانی میں ابال کر کھیر سی بنا کر 4 دن تک ونڈے کی جگہ دیں۔ پھر اس کے بعد مزید 2 دن 1 کلو دودھ میں 250 گرام گلقند، 100 گرام سفید زیرہ ڈال کر کھیر بنا کر ٹھنڈا کر کے دیں۔ اس سے جانور اندر سے اچھی طرح صاف ہو جاتا ہے۔ بچے کو پیٹ بھر کر دودھ پینے دیں، باقی دودھ آپ خود دو لیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ تھنوں میں کچھ دودھ باقی رہ جائے۔ شکریہ۔ اس طرح کی مزید حیران کن ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ڈیری اینڈ کیٹل فارمنگ کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ والسلام۔